गाइस, एनिमल्स को खाना खिलाना तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कुछ लोग एनिमल्स को भगा देते हैं जब वो खाना खाने आता है। लेकिन गाइस, ये सब ऑस्ट्रेलिया में नहीं चलेगी, क्योंकि वहाँ पर एनिमल्स को इंसान की तरह इज्जत दिया जाता है। लेकिन फैक्ट ये नहीं है। फैक्ट ये है कि कुछ दिन पहले ऑस्ट्रेलिया में न्यू साउथ वेल्स का जंगल में आग लग गया था। आग लगने के बाद जो एनिमल्स जान से बच गया था, उस एनिमल्स को खाना नहीं मिल रहा था, क्योंकि सब कुछ आग में जल गया था। तब भी ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट ने गजब का दिमाग लगाया ताकि उस एनिमल्स को खाना मिले। कुछ हेलीकॉप्टर गाजर और मीठा आलू लेकर उड़ान भरी और उस जंगल का ऊपर से जाते जाते सब गाजर और मीठा आलू उस जंगल में फेंक दिया गया। इससे हर एनिमल्स को खाना मिल गया और कोई भी एनिमल्स भूख से नहीं मरी। अगर आपको एनिमल्स को खाना खिलाने का इच्छा हो तो मुश्किल सिचुएशन में भी खाना खिलाया जा सकता है।